बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। 2 जुलाई जुमा के रोज़ मुल्क भर के मौसम के हवाले से महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन अपडेट पेश खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त दरमियानी से कमज़ोर शिद्दत की मानसून हवाएँ मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में दाखिल हो रही हैं, जिनके बायस इंशाअल्लाह आज दोपहर के बाद शाम और रात के औकात में बालाई और वस्ती पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ इलाकों, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खित्ता पठवार, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद और शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान में चंद मकामात पर गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश और चंद मकामात पर यालाबारी का इम्कान है, जबकि कराची समेत सूबा सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने के साथ साथ तेज़ हवाएँ, हल्की बारिश और बूंदाबांदी का इम्कान भी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में जुम्मा, हफ्ता और एतवार 2, 3 और 4 जुलाई तक ज़्यादा शिद्दत के साथ जारी रहेगा, तहम बारिश के इम्कानात 7 जुलाई तक मौजूद रहेंगे। आज से मुल्क भर में जारी शदीद गर्मी की लहर में कमी का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज जुमा के रोज़ सुबह पंजाब के इलाकों खित्ता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, लाहौर डिवीजन्स, गुजरांवाला, नारोवाल, सियालकोट, सरगोदा डिवीजन्स, मियांवाली, खोशाब, मंडी बहाउद्दीन, लिया, भक्कर, डीजी खान डिवीजन्स और सुबह पंजाब के दीगर बालाई और वस्ती इलाकों में कहीं कहीं दोपहर के बाद शाम और रात के औकात में गर्द आलूद हवाएँ, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सुबह पंजाब के दीगर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है, तहम मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ और तूफ़ानी आंधी चल सकती है। नाजरीन, आज रावलपिंडी, मरी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और मलहिका इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश का इम्कान है। बारिश के ज़्यादातर इम्कानात दोपहर के बाद शाम और रात के औकात में होंगे। नाजरीन, आज जुमा के रोज़ सुबह खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों दीर, सवात, चित्राल, कोहस्तान, मानसहरा, एबटाबाद, पिशावर, कोहाट, करम, डेरा इस्माइल खान, बनू, लकी मरवत और मुल्हिका इलाकों में कहीं कहीं गर्द आलूद हवाओं, तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। सुबह खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिश के ज़्यादातर इम्कानात दोपहर के बाद शाम और रात के औकात में होंगे। नाजरीन, आज सुबह सिंध के ज़्यादातर अजला में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, तहम कराची, ठट्ठा, बदीन, हैदराबाद और मुल्हिका इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने के साथ साथ बूंदाबांदी और हल्की बारिश का इम्कान है। सुबह बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में भी आज मौसम शदीद गर्म और खुश्क रहेगा, तहम शाम और रात के औकात में बारखान, योब, डेरा बुगटी, कोहलू और मुल्हिका इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। नाजरीन, पिछले 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत दादो में 50 जबकि सिब्बी और तुरबत में 48 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। नाजरीन, आपको अपडेट करता चलूँ कि इंशाअल्लाह 10 जुलाई के बाद 13-14 जुलाई के आसपास से मानसून हवाएं खलीज बंगाल और बहर अरब से ज़्यादा शिद्दत के साथ पाकिस्तान में दाखिल होंगी, जिसके बायस कराची से कश्मीर तक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में 95% इलाकों में गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधियों के साथ मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वेदर अपडेट में कुछ देर बाद। अल्लाह हाफिज़।